ओ ये मेरा जेसीबी है, मेरा जेसीबी। चलो मिट्टी भरते हैं, इसको पहले मैं ठीक कर देता हूँ। ओ ये खराब हो गया, चलो ठीक कर देता हूँ। ओ ये ठीक हो गया। चलो अब गाड़ी लाते हैं, उसमें मट्टी भरते हैं। मैं अब इस गाड़ी में मट्टी भरूंगा अपने वाले जेसीबी को लेके। ओ चलो इसमें मट्टी भरता हूँ और ये आगे लेके जाऊंगा और उछल दूंगा। चलो मट्टी भरता हूँ। ओ चलो मट्टी भरता हूँ इसमें। ओ इसको ऐसे कर देता हूँ, इसमें मट्टी भराएगा। ओ देखो इसमें अभी मट्टी भराएगा। चलो जल्दी मट्टी लाओ। ओ देखो मट्टी भरा, ओ नहीं भरा रहा है। चलो और नीचे करो। ओ अब मट्टी भराएगा, जल्दी चलो मट्टी भराओ। ओ ये नहीं भर रहा है, ये लगता है इसका खराब हो गया है। चलो मैं भर देता हूँ। ओ ये देखो अब इसमें मट्टी लग गया है। चलो इसको उछलते हैं गाड़ी में। ओ ये हिल रहा है, लगता है जैसे भी खराब हो गया। चलो तब पर मट्टी देता हूँ इसमें। ओ मट्टी लग गया। ओ मट्टी भरा गया है इस जेसीबी से। चलो इसको लेके चलता हूँ। चलो चलो तुम चलो चलो। देखो नया गाड़ी, चलो इसमें भी मट्टी भरता हूँ। ओ ये देखो नया गाड़ी है। अब मैं इसको टायर देख लेता हूँ, इसका टायर अच्छा है। अच्छा ये भी टायर देख लेता हूँ। ओ ये भी टायर अच्छा है। चलो अब इस जेसीबी से इसमें मट्टी भरेंगे। ओ देखो नया गाड़ी है मेरा, नया गाड़ी। चलो अब जेसीबी से इसमें मट्टी भरते हैं। चलो जेसीबी लेके, ओ चलो इसमें मट्टी भरता हूँ। ओ इससे नहीं भराएगा, ये है टूटा हुआ, आगे वाले से भराएगा, इससे मट्टी भराएगा। चलो लो मट्टी। ओ ले लिया मट्टी, अब इसमें डालो डालो। ओ उठा के डालो, और डाल दिया। ओ देखो डाल दिया इस जेसीबी से। ओ और मट्टी लो, और मट्टी लेता हूँ। ओ देखो मट्टी ले लिया। चलो इसमें डालो डालो। ओ ये गिर गया, इसमें अच्छा नहीं रहता, मारूंगा। मारा, और लो मट्टी, और लो मट्टी। चलो इसमें डालो जेसीबी से। ओ ये देखो जल्दी इसमें मट्टी डालो। ओ डाल दिया। अब चलो इस गाड़ी को चलाता हूँ। चलो गाड़ी को लेके। ओ ओ आगे क्या है? ओ ये फंस गया। ओ अब जेसीबी लाओ, जेसीबी। ओ ये गाड़ी फंस चुका है, अब क्या होगा? जल्दी जेसीबी लाओ। चलो जेसीबी लेके चलो, चलो जेसीबी लेके चलते जाओ, चलते जाओ, चलते जाओ, चलते जाओ। ओ ये देखो यहीं पे है, जल्दी इसको उठाओ। ओ जल्दी उठाओ। ओ ये क्या, जेसीबी नहीं लोड ले रहा है, जल्दी इसको उठाओ। ओ ये टूट जा रहा है, बड़ा जेसीबी लाओ, बड़ा जेसीबी, इससे नहीं हो रहा है। जल्दी इसमें भरो, जल्दी इसको यहाँ पे उठाओ, इसमें डालो। ओ देखो ये नहीं हो रहा है, ये टूट गया है। ओ मेरा जेसीबी टूट गया, अब मेरा क्या होगा? ये कैसे गाड़ी जाएगा, इसमें फंस चुका है। ओ ये देखो नहीं जा रहा है, इस जेसीबी को क्या हो गया है? अच्छा जेसीबी नहीं है ये खराब हो जाता है बार बार। अभी मैं इसको ठीक कर देता हूँ, जल्दी ठीक करो। ठिस ठिस ठिस। ओ ये ठीक हो गया है, फिर देखता हूँ इसे चला करके। ओ उठाओ उठाओ। ओ ये नहीं उठ रहा है, लगता है फिर से इसको ठीक करना पड़ेगा। ओ चलो तुम जाओ, भागो तुम। ओ ये गाड़ी को क्या करूँ, ये फंस चुका है। ओ मेरा गाड़ी, जल्दी चलो इसको निकालो, ये नहीं निकल रहा है। ये जेसीबी भी खराब हो गया है, मेरा नया जेसीबी खराब हो गया है। अब मैं क्या करूँ, ये जेसीबी भी खराब हो गया है। ये मैं इसको मारूंगा मैं। हाँ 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 हाँ। ये खराब हो गया, इसको मैं तोड़ दूंगा। ये हर बार खराब हो जाता है, ये उठा नहीं रहा है। देखो ये उठाता ही नहीं है। ओ मेरा जेसीबी, मैं क्या करूँ? ओ